दोस्तों, इलेक्शंस तो होते रहते हैं। कभी आदमी चुना जाता है तो कभी औरत। लेकिन टेक्सास यूएसए में एक ऐसा टाउन है जहां मेयर एक कुत्ते को चुना जाता है। वैसे ज्यादातर पॉलिटिशियन भी कमीने होते हैं, पर यहां असली वाले कुत्ते को चुना जाता है। दोस्तों, टेक्सास के केंटकी में 1998 से एक कुत्ते को मेयर चुना जाता है। इस बार 6 मंथ ओल्ड फ्रेंच बुलडॉग विल्बर को रैबिट हैश टाउन का मेयर चुना गया। इस टाउन में सिर्फ 500 लोग हैं, जो कि दुनियावी पॉलिटिक्स से दूर हैं। वोट देने के लिए $1 देना होता है और दुनिया भर से कोई भी वोट डाल सकता है। इससे जो फंड इकट्ठा होता है उसे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाता है। डॉग को मेयर चुनने का आइडिया डॉन क्लेयर ने दिया था।